आप लोग जो गिर गाय देख रहे हैं, ऐसी सुंदर सुंदर और दुधारू गाय मंगलवार के दिन यादव डेयरी फार्म गोसाईगंज लखनऊ में बिक्री के लिए मंगलवार के दिन उपलब्ध रहती हैं। ऐसी गाय खरीदने के लिए आप लोग यादव डेयरी फार्म गोसाईगंज लखनऊ मंगलवार के दिन आ सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सभी को राधे राधे।